ବୋର୍ଡ ଦେଉଛି ଫାଙ୍କା ଓଟିଟି ପ୍ରମାଣପତ୍ର ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ଭାଇରାଲ ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ବୋର୍ଡର ଖଣ୍ଡନ ଏହା ଜାଲ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ପାଇଁ ଆଉ ଅନ୍ୟ ଦେୟ ନାହିଁ ଜରୁରୀ ଥିଲେ 200 ଟଙ୍କା ଫି ଦେଇ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରିହେବ ଓଡ଼ିଶା ଟିଚର୍ସ ଓଟିଟି ପ୍ରମାଣପତ୍ର ପାଇଁ ଫି ଦେଇ ଅନଲାଇନ୍ରେ ଡାଉନଲୋଡ଼ କଲେ ଫାଙ୍କା ବା ବ୍ଲାଙ୍କ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଆସୁଛି ଅର୍ଥାତ୍ ପରୀକ୍ଷାର୍ଥୀଙ୍କ ସମ୍ପର୍କିତ ସବିଶେଷ ତଥ୍ୟ ନଥାଏ ଖାଲି ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଡାଉନଲୋଡ଼ ହେଉଛି ଏଭଳି ଅଭିଯୋଗ ନେଇ ଏକ ବ୍ଲାଙ୍କ ବା ଖାଲି ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଏବେ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ଭାଇରାଲ୍ ହେଉଛି ଏପରିକି ବୋର୍ଡର ଏଭଳି କାର୍ଯ୍ୟକଳାପକୁ ରୋକାଯାଉ ବୋଲି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆ ଏକ୍ସରେ ଟ୍ୱିଟ୍ କରାଯାଇଥିବା ଦେଖାଯାଉଛି ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ତଥ୍ୟ ଅନୁସାରେ ପରୀକ୍ଷାର୍ଥୀମାନେ ମାଧ୍ୟମିକ ଶିକ୍ଷା ପରିଷଦ ବା ବୋର୍ଡ ୱେବସାଇଟ୍ରୁ ଓଟିଇଟିର ଡିଜିଟାଲ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଅନଲାଇନ୍ ଯୋଗେ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରିବାକୁ 200 ଟଙ୍କା ଫି ଦେଉଛନ୍ତି ହେଲେ ଡାଉନଲୋଡ଼ କଲାପରେ ସେଥିରେ କୌଣସି ତଥ୍ୟ ନଥାଏ ବ୍ଲାଙ୍କ ବା ଖାଲି ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଡାଉନଲୋଡ଼ ହେଉଛି ସେହିପରି ପ୍ରମାଣପତ୍ରକୁ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ଅପଲୋଡ଼ କରାଯାଇଛି ଯେଉଁଥିରେ ବୋର୍ଡର ୱାଟରମାର୍କ ମଧ୍ୟ ରହିଛି ଅର୍ଥାତ୍ ଏହା ବୋର୍ଡ ପକ୍ଷରୁ ଜାରି ହେଉଥିବା ଡିଜିଟାଲ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଭଳି ଦେଖାଯାଉଛି ଅପଲୋଡ଼ କରୁଥିବା ସଂସ୍ଥା ବା ବ୍ୟକ୍ତିବିଶେଷ ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେ ଏହା ବାରମ୍ବାର ହେଉଛି 900 ଟଙ୍କା ଦେଇ ଓଟିଇଟି ପାଇଁ ଆବେଦନ କରିଥିବା ପରୀକ୍ଷା ଦେଉଛନ୍ତି ପରୀକ୍ଷାର୍ଥୀ ଏହାପରେ କୃତକାର୍ଯ୍ୟ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ବୋର୍ଡ ପକ୍ଷରୁ ଡାକଯୋଗ ପଠାଯାଉଛି ମାତ୍ର ତାହା 6 ମାସରେ ପରୀକ୍ଷାର୍ଥୀ ପାଉଛନ୍ତି ତେଣୁ ଆବଶ୍ୟକ ପଡ଼ିଲେ ଜରୁରୀ ସ୍ଥିତିରେ 200 ଟଙ୍କା ଦେଇ ଅନଲାଇନ୍ରେ ଡାଉନଲୋଡ଼ କଲାବେଳକୁ ତାହା ବ୍ଲାଙ୍କ ଆସୁଛି ଓ କୌଣସି କାମରେ ଲାଗୁନି ବୋର୍ଡ ଏଭଳି ଥିବା ଫାଙ୍କା ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଦେଉଛି କିନ୍ତୁ ସରକାର ସବୁ ଜାଣି ଏ ବାବଦରେ ନୀରବ ଅଛନ୍ତି ବୋଲି ଅଭିଯୋଗ କରାଯାଇଛି ଏଭଳି ଅଭିଯୋଗ ନେଇ ବୋର୍ଡର ଉପସଭାପତି ଡକ୍ଟର ନିହାରଞ୍ଜନ ମହାନ୍ତିଙ୍କ କହିବା କଥା ବୋର୍ଡ ଏଭଳି କୌଣସି ବ୍ଲାଙ୍କ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଦିଏନି ଯେଉଁ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଦେଖାଇ ଏଭଳି ଅଭିଯୋଗ କରାଯାଉଛି ତାହା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଜାଲ୍ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଉଛି ବୋର୍ଡ ୱେବସାଇଟ୍ରେ ଏଭଳି ବ୍ଲାଙ୍କ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଡାଉନଲୋଡ଼ ହେଉଥିବାର ନେଇ କେହି ଜଣେ ହେଲେ ବୋର୍ଡ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟକୁ ଆସି ଅଭିଯୋଗ କରିନାହାନ୍ତି ଅନ୍ୟପଟେ କୃତକାର୍ଯ୍ୟ ହୋଇଥିବା ପରୀକ୍ଷାର୍ଥୀଙ୍କୁ ବୋର୍ଡ ପକ୍ଷରୁ ପ୍ରମାଣପତ୍ରକୁ ଡାକଯୋଗେ ପଠାଯାଏ ଏହି ପ୍ରକ୍ରିୟା ଫଳ ପ୍ରକାଶନର ମାସେ ଭିତରେ ଆରମ୍ଭ ହୁଏ ଏହାପରେ ଡାକରେ ଯେତିକି ସମୟ ଲାଗେ ପରୀକ୍ଷାର୍ଥୀ ଘରେ ପହଞ୍ଚିବାକୁ ଏପରିକି ଏହି ପ୍ରମାଣପତ୍ର ପାଇବାକୁ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ଦେୟ ଦେବାକୁ ପଡ଼େନି ବୋଲି ଡକ୍ଟର ମହାନ୍ତି ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ଦେଖିବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପଡେଟ୍ ସାଫଲ୍ୟ କରିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମ ସହିତ ହାତରେ ହାତ ମିଶାଇ ରହିଲେ ଶିକ୍ଷକ ସମାଜର ଉତ୍ତରୋତ୍ତର ମଙ୍ଗଳ କାମନା କରିବେ ଆମ ଆମ ସହିତ ଆମ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପିଢ଼ି ମାନଙ୍କର ଉନ୍ନତି ବି ଆଖି ଆଗରେ ରଖି ତାହା ସମାପନ କରିବେ ଆଜି ସଭାଟିର
दीर्घ 24 वर्ष होला जो गत सरकार थिला दीर्घ 24 वर्ष होला हमको ठके चली जो मैट्रिक सिटी थिला जतेबेले हमर ग्रेड पे थिला 2200 एबे जतेबेले प्लस 2 सिटी हेछे मो ग्रेड पे होछि 2200 भारतर 22 टी राज्य रे ग्रेड पे 2200 थिला बेले प्रथम शिक्षक मानकर ओडिसा एकमात्र राज्य जेउटी प्रथम शिक्षक ग्रेड पे होछि 2200 मैट्रिक सीट रे ग्रेड पे 2200 थिला प्लस 2 सीट रे ग्रेड पे 2200 कोनोसी डिपार्टमेंट रे नाही एपर कि 28 बेले 2200 ग्रेड पे सब डिपार्टमेंट रे होछि ओडिसा सब डिपार्टमेंट रे 2200 ग्रेड पे प्लस 2 रे होछि किंतु ओडिसा रे एकमात्र डिपार्टमेंट प्राथमिक शिक्षक जोटी ग्रेड पे होछि केते ना होछि 2200 सरकार को हम निवेदन रखुछु जदि हमर प्राथमिक शिक्षक मानंकर मूल ग्रेड पे केंद्र हार न दियंथि अर्थात जदि हमको सेंट्रल स्केल अनुसार हमको न दियंथि आमे राजरास्ता गुणि हमें बाध्य हो आगामी जो अधिवेशन होछि शीतकाल अधिवेशन रे आपण को माध्यम रे आमे सरकार को चेतावन रखुछु जदि हम कथा न सुनंथि आमे राजरास्ता गुणि हमें बाध्य हो 70,000 प्राथमिक शिक्षक लेवल बी रहछन जो मानको लेवल बी भी जाई परना यार कारण होची कोन ना 70,000 शिक्षक को पाई जति के कैटेगरी लेवल बी रहछ बी बी रो सति के नाही पोस्ट अपग्रेड करा होनी ओपीएस नाही विभिन्न प्रकार दाबी होछ किंतु आमे सरकार गोटे दाबी रखछु जे हमको अभिकरण केंद्रीय हार रे दरमा दिया जाउ जदि न दिया जाय त आमे राजरास्ता गोले आमे बाध्य हो गवर्नमेंट ऑफ ओडिसा जीएपीजी डिपार्टमेंट तरफ रो नोटिफिकेशन रहिछि श्रीमती चित्रा अरुमगम जे कि स्पेशल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट थे पीएनसी डिपार्टमेंट एडिशनल चार्ज ऑफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट जे कि वर्तमान से आउ थे अलाउ कर एडिशनल चार्ज ना प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट जैमिनी षडंगी जे कि एसपीडीओ एवीएस रही अलाउ कर एडिशनल चार्ज स्पेशल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट फाइनेंस डिपार्टमेंट रही श्री सुधांशु मोहन सामल जे कि एडिशनल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट रही वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट कहुई पोस्ट ऑफ मैनेजिंग डायरेक्टर ओडिशा माइनिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड इज डिक्लेयर्ड इक्विवेलेंट इन स्टेटस एडिशनल अपॉइंटमेंट श्री बलवंत सिंह जेकि मैनेजिंग डायरेक्टर ओडिशा माइनिंग कॉर्पोरेशन रही इंद्रमणि त्रिपाठी जेकि आईएएस अच्छा जे डायरेक्टर एसटी विथ एडिशनल चार्ज एडिशनल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट एसटी एंड एससी डेवलपमेंट डिपार्टमेंट एम एंड बी सी डब्ल्यू डिपार्टमेंट एंड डायरेक्टर एस सी एंड एस टी आर टी आई इज आपइंटेड एज लेबर कमिशनर ओडिशा लेबर कमिशनर ओडिशा भाव में दि जाएगी एडिशनल अपॉइंटमेंट ऑफ श्री कुलांगे विजय अमृता आईएएस जिकि लेबर कमिशनर थे सेल्फ स्टैंड टर्मिनेटेड फ्रॉम द डेट ऑफ श्री त्रिपाठी आईएएस टेक्स ओवर पुमा डॉक्टर पुमा टुडू जिकि एडिशनल चार्ज कमिशनर फूड सिक्योरिटी ओडिशा टी डी सी सी ओल रही एडिशनल चार्ज दि जाए डायरेक्टर एस टी त्रिलोचन माझी जे कि एडिशनल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट रेवेन्यू एंड डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट अच्छा एडिशनल सेक्रेटरी गवर्नमेंट होम डिपार्टमेंट दि जाए श्री सिद्धार्थ दास जे कि डायरेक्टर अच्छा स्पोर्ट्स विथ एडिशनल चार्ज ऑफ एडिशनल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट फाइनेंस डिपार्टमेंट अच्छा श्री विजय कुमार पृष्टि जे कि अपॉइंट कर डायरेक्टर ऑफ स्टेट एंड एक्स ऑफिशियो एडिशनल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट जीएपीजी डिपार्टमेंट श्री सत्यव्रत राउत जे कि एडिशनल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट फाइनेंस डिपार्टमेंट अपॉइंट कर एडिशनल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट वर्क डिपार्टमेंटर मोनिका प्रियदर्शनी जे कि इंटर कैडर डेपुटेशन टू गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा इज अपॉइंटेड एज मिशन डायरेक्टर ओडिशा लाइवलीहुड्स मिशन दि जाए निश्चित भाव गोटे बड़ खबर रही देखा परवर्ती अपडेट वरिष्ठता भित्तिरे कर्मचारी को पदोन्नति को अणदेखा 2,00,000 टंका क्षतिपूरण दियो हाईकोर्ट का निर्देश कर्मचारी को वरिष्ठता भित्तिरे पदोन्नति प्रदान में अजथा विलंब और अणदेखा करने कथा तांकठारु कनिष्ठ को ग्रेडेशन तालिकार आगे रखा प्रसंग में दायर मामलें हाईकोर्ट पूर्णच्छेद पकड़ आवेदनकारी आसंता 3 मास मध्य 2,00,000 टंका क्षतिपूरण प्रदान करने राज्य सरकार को निर्देश देते हाईकोर्ट विजय कुमार मल्लिकों पक्ष दायर आवेदन शुणा कर जस्टिस संजीव कुमार पाणिग्राही तो निश्चित भाव यहपरी निर्देश प्रदान कर 1985 मसीह आवेदन कर राज्य सचिवालय कनिष्ठ सहायक भाव जोगद तेरे तुम्हारे कनिष्ठ विश्वभूषण दास नामक जड़े कर्मचारी 1993 सेप्टेम्बर 4 पदोन्नति दी जाता बेले आवेदनकारी 1995 सेप्टेम्बर 27 वरिष्ठ सहायक पद को पदोन्नति दि जाता एभली असंगति विरोध में से और अगर कत जन ट्रिब्युनाल को द्वारस्थ होते हैं अभियोग संक्रांत व्यक्तिगत भाव दावीपत्र विभागीय कर्तृपक्ष को प्रदान पर ट्रिब्युनाल कही आवेदनकारी दाबी जन कि 2010 मसीह पदोन्नति ग्रेडेशन तालिकार आवेदनकारी नंबर 397 थी बेले बहु उपर श्री दास 195 क्रमिक नंबर रही है तेनाली त्रुटिपूर्ण ग्रेडेशन तालिका को चैलेंज कर हाईकोर्ट द्वारस्थ होते हैं।
तो निश्चित भाव देखते गोटे बड़ खबर रही बरिष्ठता को ही केवल प्राधान्य देवाक हाइकोर्ट कही देखा परवर्त अपडेट। ओडिशा जूनियर टीचर आसोसीएसन कलाहांडी तरफ रही प्राप्तेश संपादक समस्त गणमाध्यम वैद्युतिक खबरकगज भवानी पटना कलाहांडी विषय रही कलाहांडी कनिष्ठ शिक्षक संघर सांबादिक सम्मेलन को निमंत्रण कलाहांडी कनिष्ठ शिक्षक संघ तरफ आसंता ता 25/1/2024 अर्थात आसंता काली सोमवार दिन कलाहांडी जिले में कार्यरत समस्त कनिष्ठ शिक्षक मानक नियमित चिट्ठी प्रदान करने जिलापा कार्यालय सम्मुखें एकत्रित जिला शिक्षाधिकारी कार्यालय पर्यंत एक शोभायात्रा जा जिला शिक्षाधिकारी दावीपत्र देवास एक सांबादिक सम्मेलन अनुषित होगा जाऊँगी। यह कार्यक्रम आपण को फोटोग्राफर कैमेरा रिपोर्टर पठाई यहाँ बहुत भाव में आपण गणमाध्यम प्रसारित करने को सविनय अनुरोध धन्यवाद सह आपणकर विश्वस्त चंदन साहू संपादक रही 25/1/2024 अपराह 5 स्थान जिला शिक्षाधिकारी कार्यालय भवानी पटना देखा परवर्त अपडेट। भया मीडिया छाड़ सीधा भेट दुई राज्यसभा सांसद बीजेपी में मिशिबा परे जेतिले बीजेडी मुखिया कहिले भया मीडिया छाड़ मते भेटी समस्या कहो तो निश्चित देखो एवं बड़ कथा रही बर्तमान परिस्थित बीजेडी जमी घाटा खाई कर्मचारी आंदोलन पाखर सबु कथार से माने भाया मीडिया रे मुख्यमंत्री पूर्वतन मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक बुझुते सेत पंथा अपणई था हे तो आज एपरी परिस्थिति हो न था जेकोसी कर्मचारी हूँ बाजेकोसी आंदोलन हो कि जेकोसी पार्टी समस्या होते मुख्यमंत्री निकट में पहुँचापी बाट नाला भाया मीडिया खोजाक पड़ूला तो ये से निष्पत्ति निजे भाई मीडिया छाड़ी मो पाखक सीधा सड़क आस और भेट देखा परवर्त।